हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारी जो रेफ्रिजरेटर में हमारी जहाँ बर्फ जमाते हैं तो उसकी ट्रे है ये, और उसका जैसे सभी का टूट जाता है तो ज़्यादा बर्फ जम जाती है, ढक्कन सही ढंग से बंद नहीं होता तो हुक टूट जाता है। जैसे हमारा भी टूट गया तो कैसे जुगाड़ करना है। तो ये पहले तो ये काट रहे हैं और देखते हैं ये बना पाते हैं कि नहीं। तो हमारा भी जो हमला होंगे उसको भी काटोगे क्या आप? सिचुएशन देख के तो ये देखिए इन्होंने ये प्लेट बना रखी है स्पेशल, और इसके अंदर फिर ये कुछ लगाएंगे। बहुत आसानी से टूट जाती है, बहुत लोगों की टूट रही है। और जैसे ये देखिए नीचे ऐसा है तो ऊपर भी ऐसा इन्होंने लगाना है। तो ये जुगाड़ बना रहे हैं, जो इन्होंने कह सकते हैं लोहे की प्लेट होगी ये। तो ये लोहा काटने का ये कैंची है इनके पास। तो देखते हैं कैसे ये बना रहे हैं। तो बहुत ही यूनिक आइडिया चाहिए, जुगाड़ चाहिए, और इंडिया तो भाई फेमस है जुगाड़ चीज़ें बनाने के लिए। मतलब ओरिजिनल खोज नहीं करते यहाँ पे लोग, जुगाड़ बहुत ज़्यादा करते हैं। तो ये ऐसे चिपका देंगे मेरे ख्याल से किसी लोशन से। अगर आप ये फिटिंग करके देख रहे हैं तो बहुत ही ध्यानपूर्वक चीज बनानी होती है और दिमाग बहुत चाहिए होता है कैसे ये चीज बनेगी। इसको चिपकाओगे कैसे? तो ये शायद तो हो गई है लगभग। फ्रेंड्स, इसको हम अब फाइनली फिट करने की कोशिश करें। तो ये प्लास्टिक का ढांचा है, थोड़ा सावधानी से करना है। ये सेव कर रहे हैं तो प्लास्टिक और हमारे तो हम ये फिट कर कोशिश करेंगे फिट हो जाए हमारा। तो जस्ट हमने ड्रिल कर दिया है और एक ड्रिल और करना पड़ रहा है क्योंकि ये ऊपर वाला जो है हमारा छेद जो है जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर सही ढंग से हुआ नहीं, तो इधर हमने कर दिया है। और अब जो है इसको पेचकस से टाइट करेंगे। तो अब हम जो है ये देखिए जो हमने ये लोहे की प्लेट लगाई है, अब इसको हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से एक स्क्रू टाइट किया है, ये इसमें लग गया है। तो ऐसे 2-3 पेज हम और लगाएंगे। तो ये देखिए हमने जो जैसे हम रेफ्रिजरेटर के जो हमारा हुक होता है या पिन होती है, तो ये जुगाड़ लगा रहे हैं और यहाँ से हमारी पिन इन्होंने मैच करी है। जैसे ये है वैसी पिन इन्होंने मिलाकर देखिए तो लग जाएगी ये। तो अब जो है इसको हम फिट कर देंगे। तो हमारी जो ये ट्रे जो कि टूट चुकी है, ना बाजार में नहीं मिलती है और एलजी के जो सर्विस सेंटर है वहाँ पर भी नहीं मिलेगी क्योंकि मॉडल जो है काफ़ी पुराना हो चुका है। तो ये जुगाड़ हम करें, निशान मार रहे हैं कि कहाँ कहाँ हमने काटना है। तो ये हिस्सा हमें काटना पड़ेगा ताकि जो हमने ये नट डाला है वो फिट हो सके। तो काटने के लिए जो है हम ये आरी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो जिससे हमारा ये प्लास्टिक का ढांचा ज़्यादा टूटे नहीं। थोड़ा सा मार के फिर हमने प्लास का इस्तेमाल होता है ज़्यादा प्लास्टिक को तोड़ने के लिए। तो कोशिश करते हैं
ये हमारा थोड़ा टूट जाए, बड़ी सावधानी से तोड़ना है क्योंकि फालतू चीज़ ना टूट जाए। तो अगर किनारे का हिस्सा ज़्यादा टूट गया तो फिर लगाना ही मुश्किल हो जाएगा। और अब जो है ये देखते हैं ये हमारा फिट हो गया है। जस्ट इसको अब स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट करना है। तो ये अब हम टाइट करें। एक दो नट और लगाने हैं। तो जब भी ये लगाएं तो ये जरूर ध्यान रखें कि बिल्कुल इस जगह पर हो, गलत जगह पे होगा तब भी नहीं लगेगा। तो ये देखते हैं कैसे ये करेंगे ये जुगाड़। और या तो उसमें इसको हम टाइट करें। तो इस तरीके से जो है हमारी जो इस ट्रे को क्या कहते हैं, फ्रोजन एरिया का जो होता है, इस ट्रे को क्या कहते हैं? आइस ट्रे कवर, डोर, आइस ट्रे कवर या डोर कह सकते हैं आप। तो हमारा ये ठीक हो गया है। तो ये तो हमारी ये टाइट हो गई है। तो ये लगभग कह सकते हैं फिट हो चुका। तो अब हम जो है एक और नेक्स्ट टाइट करें। तो फ्रेंड्स ये हमारा ट्रे जो है तैयार हो गई है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो ये देखिए इसमें एक कमी आ गई है ठीक करते करते, जुगाड़ करते करते। ये यहाँ पर है, जबकि ऊंचाई पर देखोगे तो ये अपनी जगह से इधर हो गया है। तो फिर वो कोई ना कोई फ्रिज में जाकर जुगाड़ करेंगे, छेद को चौड़ा करेंगे या बड़ा। तो फ्रेंड्स ये हमारी शॉप जो है क्रिएटिव इलेक्ट्रॉनिक्स, और ये मोबाइल नंबर है हिसार हरियाणा में 15 सेक्टर मार्केट के पास, D&R मार्केट कह सकते हैं आप। 9466478003 क्रिएटिव इलेक्ट्रॉनिक्स। आप यहाँ पर कई प्रकार की चीज़ें, किचन एसेसरीज, वॉशिंग मशीन अच्छे दाम पर ठीक करा सकते हैं। इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर सकते हैं। तो ये हमारा जो चैनल है सुखदेव तनेजा, इसके नीचे यहाँ पर रेड सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इसको आपने जस्ट टच करना है। तो ये हमारा चैनल सब्सक्राइब हो गया। अगर आप हमारी लेटेस्ट वीडियो का अपडेट चाहते हैं अपने मोबाइल या टैबलेट पे, तो ये बेल वाला आइकन है, इसको आपने टच करना है। तो आप जो है सारे नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर या टैबलेट पे आएंगे।